अस्सलाम वालेकुम। टेक आउटलाइन चैनल के साथ मैं हूं फ़ाद इरशाद। इस वीडियो में हम बात करेंगे बजट गेमिंग पीसी की। बजट गेमिंग पीसी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है हर बंदे के लिए जो भी गेमिंग करना चाहता है और अच्छे पीसी के ऊपर अच्छी परफॉर्मेंस हासिल करना चाहता है। तो इसमें हम देखेंगे कि हमें कितने बजट से लेके कितने बजट तक जो चीज़ें हम कवर करेंगे। तो इसमें जो हमारा बजट होगा वो 20,000 से लेके 50,000 पाकिस्तानी रुपए तक होगा, जिसके अंदर हम बात करेंगे मुख्तलिफ़ चीज़ों की, प्रोसेसर की, रैम की, ग्राफिक्स कार्ड की और मुख्तलिफ हम टॉपिक्स इसके अंदर कवर करते चले जाएंगे। गेम सिलेक्शन की अगर हम बात करें तो गेम सिलेक्शन के अंदर 20,000 वाला जो पीसी है, ज़ाहिर सी बात है बजट थोड़ा सा हमने कम इसके लिए चूज़ किया ताकि सारे के सारे लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। तो उसके अंदर हम जो बेसिक गेम्स हैं वो खेल सकेंगे, जैसे GTA 5 होगी, PUBG होगी और फोर्टनाइट हो गई। और जो 50,000 तक हम पीसी डिज़ाइन आपको बताएंगे, पीसी स्पेसिफिकेशन बताएंगे, तो सारी हाई एंड गेमिंग जो है वो मीडियम टू हाई ग्राफिक्स तक खेल सकेंगे और काफ़ी अच्छे FPS उन्हें हासिल होने वाले हैं। तो अब हम बात करेंगे सबसे पहले जो मेन कंपोनेंट है प्रोसेसर की। तो प्रोसेसर की अगर बात की जाए तो दो ही हमारे पास ब्रांड्स या कंपनीज जो बहुत ज़्यादा प्रोसेसर उनके इस्तेमाल होते हैं, इंटेल और AMD। इंटेल की अगर हम बात करें तो टेक्नोलॉजी वाइज आजकल अगर उसका AMD से मुकाबला किया जाए तो AMD सबसे पहले नंबर पे जा रही है विद रिस्पेक्ट टू परफॉर्मेंस और विद रिस्पेक्ट टू टेक्नोलॉजी और विद रिस्पेक्ट टू पावर यूटिलाइजेशन। अगर हम इन चीज़ों की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो बेसिक हमें परफॉर्मेंस मिल रही है और बेहतरीन पैसों के अंदर जो यानी हम वैल्यू हासिल कर सकते हैं वो AMD का प्रोसेसर चूज़ करके कर सकते हैं। लेकिन मार्केट के अंदर AMD के इतने ज़्यादा प्रोसेसर्स अवेलेबल नहीं होते, इसलिए हम इंटेल को भी अपना मौजू बनाएंगे और इसके ऊपर भी बात करेंगे कि अगर आप इंटेल के अंदर कोई डिवाइस लेना चाहते हैं तो कौन सी आपको परफॉर्मेंस मिलनी चाहिए और किस तरह की स्पेसिफिकेशन आपको बेहतरीन आउटपुट दे सकती है। तो इसके अंदर हम बात करेंगे अब प्रोसेसर जब भी चूज़ किया जाता है तो उसके अंदर 2 से 3 चीज़ों को मद्देनज़र रखा जाता है। उसमें 2 चीज़ें जो सबसे ज़्यादा अहम है वो ये है कोर्स और थ्रेड्स। कोर्स की अगर हम बात करें तो एक प्रोसेसर के अंदर कितनी चिप्स या कितने प्रोसेसर्स अवेलेबल हो के काम कर सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें डुअल कोर की तो उसके अंदर 2 प्रोसेसर एट अ टाइम वर्क करने के काबिल होते हैं। क्वाड कोर की बात करें तो उसके अंदर 4 प्रोसेसर्स एट अ टाइम काम करने के काबिल होते हैं। और अगर हम ऑक्टा कोर की बात करें तो उसके अंदर 8 प्रोसेसर एट अ टाइम काम करने के काबिल होते हैं। यानी जितने ज़्यादा नंबर ऑफ हमारी कोर्स ज़्यादा होंगी उसी लिहाज से हमारी स्पीड और परफॉर्मेंस जो वो बेहतर होती चली जाएगी, क्योंकि उसी लिहाज से वो ज़्यादा प्रोसेसेस एट अ टाइम परफॉर्म करने के काबिल होगा। अगर हम बात करें थ्रेड्स की तो थ्रेड से मुराद ये होता है कि एट अ टाइम कितने प्रोसेसेस आपका जो CPU है वो बेहतरीन तरीके से परफॉर्म कर सकता है या किस तरह आपका प्रोसेसर उन्हें हैंडल कर लेगा। जितने ज़्यादा आपके थ्रेड्स होंगे उतनी अच्छी आपको परफॉर्मेंस मिल रही होगी और उतनी ही बेहतरीन आउटपुट कम टाइम के अंदर आप हासिल कर सकेंगे। तो ये सारी की सारी चीज़ें, इसमें कोर्स भी इंपॉर्टेंट और इसमें थ्रेड्स भी इंपॉर्टेंट है और ये बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल होते हैं। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे कि इंटेल के अंदर कौन कौन से प्रोसेसर्स हैं जो आपको इस बजट के अंदर काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन परफॉर्मेंस दे सकते हैं। इंटेल के प्रोसेसर्स की अगर हम बात करें तो इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे इंटेल ज़ियोन की। ये इंटेल का वर्क स्टेशन का प्रोसेसर और बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस के साथ, बहुत अच्छी कैशे के साथ आपको बजट में मिल जाता है और बेहतरीन परफॉर्मेंस आपको देने के काबिल है। अगर इसकी कोर्स की हम बात करें तो इसकी कोर्स होती हैं 4, यानी ये क्वाड कोर के अंदर डिज़ाइन किया जाता है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस आपको देता है। और अगर हम इसके अंदर एक और चीज़ की बात करें तो वो ये है कि इस प्रोसेसर के साथ आपको ग्राफिक्स की किसी किस्म की भी कोई परफॉर्मेंस या कोई आपको आउटपुट वगैरह नहीं मिलती। इसके लिए आपको सेपरेटली GPU लगाना पड़ता है, क्योंकि हम इसके अंदर नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं GPU की। तो GPU इसके अंदर बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होगा और GPU लगा के आप इससे बेहतरीन परफॉर्मेंस हासिल कर सकते हैं। जैसे हम बात करें, अगर हम ग्राफिक्स को देखते हैं और दूसरे हम प्रोसेसर्स को देखते हैं तो दोनों मिलकर ही हमें एक बेहतरीन आउटपुट देने के काबिल होते हैं और उसी से हम बेहतरीन आउटपुट हासिल कर सकते हैं। तो इन दोनों चीज़ों की हम डिस्कशन करेंगे इसके अंदर। तो स्टे ट्यून्ड, पूरी वीडियो देखिएगा ताकि आपको बेहतरीन आइडिया हो सके कि किस तरह से हम इस परफॉर्मेंस को लेके चल रहे हैं। तो अब उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास मौजूद है Core i5। तो Core i5 भी एक बेहतरीन ऑप्शन होने वाला है। इसके अंदर भी आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है और काफ़ी अच्छी आपको इसके अंदर आउटपुट मिल जाएगी। और अगर हम बात करें Core i7 की तो Core i7 Core i5 से भी बेहतर परफॉर्म करने के काबिल है। इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस आपको मिलती है वो ये कि ये क्वाड कोर प्रोसेसर है और इसके थ्रेड्स जो होते हैं वो 8 आपको देखने को मिलते हैं। जितने ज़्यादा थ्रेड्स होंगे उतनी अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी। तो रिलेटिवली अगर आप देखें तो बेहतरीन परफॉर्मेंस आपको जो मिल रही होगी वो Core i7 में मिल रही होगी। तो ये तीनों के अंदर से आप अपने बजट के अंदर आते हुए देख सकते हैं कौन सा प्रोसेसर आपने इनमें से चूज़ करना है। अगर कोई बंदा 20,000 के अंदर अपना प्रोसेसर चूज़ कर रहा होगा तो मेरी उसे यही रिकमेंडेशन है कि वो Core i5 का 3rd to 4th जनरेशन का जो प्रोसेसर है उसे चूज़ करे। अगर कोई इससे हायर एंड के ऊपर जाना चाह रहा है तो वो इंटेल ज़ियोन के ऊपर जंप कर सकता है। और अगर सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस चाहिए तो Core i7 अवेलेबल है, Core i9 तक प्रोसेसर्स आ गए
गए हैं वो कोई भी इनमें से बेहतरीन जनरेशन वाला ले सकता है। जाहिर सी बात है जितने ज़्यादा आप बजट इसके ऊपर लगाएंगे, जितना ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करेंगे, उतनी अच्छी जनरेशन का, उतना अच्छी क्वालिटी का प्रोसेसर आपको मिलता चला जाएगा। क्योंकि हमने इस रेंज को फिक्स किया हुआ 50,000 के अंदर, तो हम Core i7 तक ही इस बात को डिस्कस करेंगे ताकि आपको अच्छी परफॉर्मेंस अच्छे पैसों के अंदर बेहतरीन आउटपुट के साथ मिल सके। AMD के अगर हम प्रोसेसर्स की बात करें तो इसके काफ़ी सारे प्रोसेसर जो हैं उनको आप कोर्स और थ्रेड के लिहाज से एनालाइज कर सकते हैं और देख सकते हैं कौन से आपके पास अवेलेबल है और किस लिहाज से आपको उनकी प्राइसिंग जो है वो अवेलेबल हो सकती है। और काफ़ी ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस आपको AMD प्रोसेसर्स के साथ भी आजकल अवेलेबल है। तो इसके अंदर AMD Ryzen सीरीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस वाइज भी और बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी है। जो लोग इन PCs को डिज़ाइन करते हैं और बिल्ड करते हैं उनके लिए तो आप AMD Ryzen में से कोई भी उनकी सीरीज़ का प्रोसेसर चूज़ कर सकते हैं जो आपके बजट के लिए बेस्ट फिट रहता है। तो प्रोसेसर्स की हमने तफसील के साथ बात कर ली। इसके अंदर एक चीज़ का मैं और इजाफा करूंगा कि 20,000 के अंदर जो लोग अपना डिज़ाइन बना रहे हैं, अपना PC डिज़ाइन करना चाह रहे हैं, उनके लिए रिकमेंडेशन मेरी ये है कि वो इंटेल का कोई भी प्रोसेसर चूज़ करें और अभी अपने बजट को थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए कोई अच्छी स्पेसिफिकेशन हासिल करें। और जो लोग 50,000 तक यूज़ करना चाह रहे हैं उनको मैं रिकमेंड करूँगा AMD का Ryzen सीरीज से ले लें या AMD Athlon का कोई भी प्रोसेसर ले लें, तो वो उन्हें बेहतरीन परफॉर्मेंस जो है वो बेहतरीन आउटपुट के साथ देने की सलाहियत रखता है। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करेंगे कूलिंग मैकेनिज़्म की। तो कूलिंग मैकेनिज़्म में पाकिस्तान के अंदर या दुनिया के अंदर जितने भी इस्तेमाल हो रहे हैं उनमें 3 किस्में हैं। पहले नंबर पे अगर हम बात करें तो एयर कूल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, उसके बाद वाटर कूलिंग आ जाती है और थर्ड नंबर के ऊपर ऑयल कूलिंग आ जाती है। तो सबसे ज़्यादा बेहतरीन जो कूलिंग इस्तेमाल हो सकती है वो पहली 2 कूलिंग है। इसमें सबसे पहले नंबर पर एयर कूलिंग है, दूसरे नंबर के ऊपर वाटर कूलिंग है। एयर कूलिंग का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि किसी किस्म का आपको कोई परेशानी नहीं है, कोई आपका लीकेज वगैरह का आपको ख़तरा नहीं है, कोई आपको पंप्स वगैरह नहीं लेने पड़ते, कोई आपको हीट सिंक में अल्ट्रेशन मॉडिफिकेशंस नहीं करनी पड़ती, कोई आपको पाइपिंग की सील्स वगैरह के ऊपर बोदर नहीं करना पड़ता। और अगर आप देखें वाटर कूलिंग को तो वाटर कूलिंग बेहतरीन आउटपुट के साथ चलती है, लेकिन उसमें सबसे बड़ी परेशानी ये आपको देखने को मिलेगी कि आपका पानी अगर उसके अंदर लीक कर जाता है तो जाहिर सी बात है सर्किट आपका सारा शॉर्ट हो जाएगा और आपको बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ सकता है और आपके जो पैसे हैं उनमें बहुत ज़्यादा परेशानी भी हो सकती है। लेकिन अगर हम इस चीज़ को देखेंगे बेहतरीन तरीके से, अगर हम उनको सील करके चलाते हैं और बेहतरीन आउटपुट हासिल करना चाहते हैं तो आपका प्रोसेसर बेहतरीन टेम्परेचर के साथ चलेगा और आपको इसमें किसी किस्म की कोई भी परेशानी नहीं होगी और बेहतरीन आउटपुट आपकी मुंतज़िर होगी। इसी तरह हम बात करें ऑयल कूल की तो ऑयल कूलिंग के अंदर हम इस्तेमाल करते हैं मिनरल ऑयल। तो मिनरल ऑयल एक बेहतरीन आउटपुट फ्राहम करने के काबिल है और ये बना ही इस काम के लिए होता है कि कूलिंग बेहतरीन तरीके से दी जा सके। मुख्तलिफ इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस में भी इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है और आजकल PCs के अंदर भी इसका इस्तेमाल होने लग गया है। इसके अंदर पंप्स लगे होते हैं जो ठंडे ऑयल को प्रोसेसर के ऊपर भेजती हैं, वो सारी हीट एब्जॉर्ब करके नेक्स्ट आ जाता है, फिर कंटेनर में वहाँ से कूलिंग होकर दोबारा वापस इसी तरह उसका एक लूप बना दिया जाता है ताकि बेहतरीन आउटपुट के साथ बेहतरीन परफॉर्मेंस भी पॉसिबल हो सके। अब हम बात करेंगे सबसे अहम कंपोनेंट की जिसकी अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता, वो है मदरबोर्ड। क्योंकि सारी की सारी चीज़ों को प्रोसेस करवाने के लिए जिस चीज़ ने अहम किरदार अदा करना है वो मदरबोर्ड ही है। तो इसके अंदर जो ब्रांड मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो गीगाबाइट है। इसके ऊपर मैंने काफ़ी रिसर्च की ताकि बेहतरीन किस्म की जो परफॉर्मेंस हो हमारे व्यूअर्स को मिल सके। तो गीगाबाइट ही एक ऐसा ब्रांड है जो बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस रिलेटेड जो इश्यूज़ इसके अंदर नहीं आ रहे, इसके अंदर कंपैटिबिलिटी के प्रॉब्लम्स इतने ज़्यादा नहीं होते और काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्राइस के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें आपको मिल रही होती हैं। अब इसके अंदर जो बात हम करने लगे हैं वो ये है कि आप जो भी मदरबोर्ड ख़रीदें उसे आप देख लें कि आपके प्रोसेसर की सॉकेट वो सपोर्ट करे, क्योंकि मुख्तलिफ प्रोसेसर की मुख्तलिफ सॉकेट्स आती हैं। अगर आप उस सॉकेट को मद्देनज़र नहीं रखेंगे, वो किसी और के लिए डिज़ाइन हुआ तो आपको मदरबोर्ड कभी भी उसके अंदर अटैच नहीं होगा प्रोसेसर में और आपको उसमें बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना हो सकता है। उसके बाद हम बात करेंगे रैम्स वगैरह के लिए, तो DDR3 से लेकर DDR4 तक की उसमें सॉकेट्स होनी चाहिए और सॉकेट्स की तादाद कम से कम 4 होनी चाहिए, 4 से ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि फर्दर अगर आप फ्यूचर में कोई इंप्रूवमेंट लाना चाहें तो आप इजीली रैम को इंक्रीज़ कर सकें और आपको मजीद किसी किस्म का कोई बजट वगैरह इंक्रीज़ ना करना पड़े। उसके बाद हम बात करेंगे कि USB पोर्ट्स काफ़ी सारी होनी चाहिए ताकि आपने मुख्तलिफ इंटरफेसेस को साथ कनेक्ट करवाना है और USB 3.0 की सपोर्ट इसमें लाजमी है और आप देख लीजिएगा कि ये आपको परफॉर्मेंस मिल रही हो। उसके बाद नेक्स्ट जो चीज़ आ जाती है वो आ जाती है HDMI पोर्ट की। HDMI पोर्ट एक ऑप्शन है, अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी, अगर आप नहीं यूज़ करना चाहते तो कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। उसके बाद जिस चीज़ की हम बात करेंगे वो ये होगी कि नेटवर्क कार्ड का उसमें ऑप्शन होना चाहिए, लैन का ऑप्शन हो, ताकि आप उसके अंदर ईथरनेट की कोई भी तार लगा के उसे नेटवर्क के साथ कनेक्ट करवा लें। जो भी आप काम करना चाहते हैं आपकी नेटवर्किंग भी इजीली हो सके, आप ऑनलाइन गेमिंग करना चाहते हैं तो वो भी हो सके। दूसरे नंबर पर मजीद बात करें तो नेटवर्किंग के लिहाज से वाईफाई की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता और ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है अगर आप इसको इसके अंदर ऐड करना चाहते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वो सबसे अहम कंपोनेंट जिसके ऊपर आपकी गेम्स डिपेंड कर रही होती हैं और इसके लिहाज से उसकी परफॉर्मेंस बेहतरीन होती है, वो है ग्राफिक्स कार्ड। और ग्राफिक्स कार्ड के अंदर दो ब्रांड्स की हम बात करेंगे, AMD और NVIDIA की। AMD और NVIDIA बहुत अच्छे ग्राफिक कार्ड आज की डेट में बना रहे हैं और बहुत अच्छी परफॉर्मेंस हमें उसके अंदर मिल रही है। और अगर हम बात करें तो इसके अंदर जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी आपको लेनी चाहिए आपका, क्योंकि सारी की सारी गेम्स की जो ग्राफिक्स होती हैं वो इसके ऊपर डिपेंड कर रही होती है। गेम्स की ग्राफिक्स को मद्देनजर रखते हुए आपको चाहिए कि आप 4 GB ग्राफिक्स कार्ड जो है वो लें, उसे आप यूज़ करें और आपको अच्छी परफॉर्मेंस इसके अंदर मिलेगी। अब जारी सी बात है 4 GB का जो रेट है वो थोड़ा सा ज़्यादा होगा, तो 20,000 की जो रेंज के अंदर लोग इसको देख रहे हैं उनके लिए मैं रिकमेंड करूँगा कि वो 2 GB का NVIDIA के अंदर आ रहा है GTX 750 Ti, वो ले लें। उसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस और काफ़ी अच्छे बेंचमार्क्स के साथ अच्छी आउटपुट देने के काबिल है, तो वो आपको इस रेट के अंदर मिल जाएगा और आप इजीली उसको इस्तेमाल कर सकेंगे। और उसके बाद जो मज़ीद लोग हैं उनको मैं रिकमेंड करूँगा कोई भी NVIDIA का ब्रांड ले लें, AMD का ले लें और उसको इस्तेमाल करते हुए 4 GB तक कम से कम अच्छी स्पीड वाले जो ग्राफिक्स कार्ड हैं उन्हें इस्तेमाल करें। फिर बात आ जाती है कि ग्राफिक्स कार्ड के लिए सूडा कोर्स बहुत ज़्यादा अहमियत रखती हैं। जितनी ज़्यादा सूडा कोर्स होंगी उतनी अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी और जितनी कम होगी उतनी हमें कम परफॉर्मेंस मिलेगी। तो इसमें आप एक बार गूगल करके ये भी चेक कर लीजिएगा कि बेहतरीन सूडा कोर्स आपको किस में मिल रही हैं, ताकि आपको किसी किस्म का कोई मसला वगैरह ना पेश आए। तो 50,000 बजट के अंदर मैं आपको एक ग्राफिक्स कार्ड रिकमेंड भी करना चाहूँगा जो कि AMD का है RX 570। काफ़ी अच्छे बेंचमार्क्स के साथ चलता है और बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आपको देता है और काफ़ी सारे आपके जो प्रोसेसेस हैं एट अ टाइम हैंडल करने के काबिल होता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप RX 570 लीजिए और बेहतरीन परफॉर्मेंस आपको इसमें मिलेगी। उसके बाद हम बात करते हैं रैम की। तो रैम के साथ अगर हम कोई भी प्रोसेस करना चाहते हैं, कोई भी हम हाई एंड प्रोसेसेस अगर रन करवा रहे हैं तो उसके लिए रैम बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा कर रही होती है। तो इसके अंदर जो मैं आपको रिकमेंड करूँगा, चाहे आप 20,000 में PC डिज़ाइन कर रहे हैं, चाहे आप 50,000 में PC डिज़ाइन कर रहे हैं, तो आजकल के दौर के अंदर 16 GB से कम की रैम पे आपने सेटल नहीं करना, आपने 16 GB प्लस जाना है। अगर आप 16 GB प्लस जा रहे होंगे तो आपको इसमें बेहतरीन आउटपुट मिल रही होगी और अच्छे तरीके के साथ आप मुख्तलिफ प्रोसेस और मुख्तलिफ गेम्स वगैरह जो हैं वो चलाने के काबिल हो जाएंगे। अब मैंने कम से कम आपको 16 बताई, आप इसे इंप्रूव कर सकते हैं, 32 GB तक आप जा सकते हैं। अगर आप अपना बजट मजीद इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो फिर 64 का भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि मिनिमम 16 और मैक्सिमम आप 32 तक जाएँ और इसमें आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस मिल सकती है विदाउट एनी लैग। उसके बाद जो मैं बात करना चाहूँगा वो होती है जी सॉकेट्स की। तो रैम की जो सॉकेट्स होती हैं वो DDR3 में भी अवेलेबल हैं, DDR4 में भी अवेलेबल हैं, लेकिन इसमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमें चीज़ मिलती है वो ये है कि DDR3 की जो सॉकेट परफॉर्मेंस है वो DDR4 के लिहाज से थोड़ी सी कम है। आप DDR4 को चूज़ कर सकते हैं, अगर आपके बजट में वो चीज़ नहीं आ रही तो आप DDR3 के साथ भी स्टिक कर सकते हैं। और इसमें जो एक और चीज़ बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल होती है वो होते हैं मेगाहर्ट्ज़, के रैम के मेगाहर्ट्ज़ होते हैं, जिस लिहाज से जितने ज़्यादा मेगाहर्ट्ज़ होंगे उतनी जल्दी वो डाटा को ट्रांसफ़र कर सकेगी, उसका रीड एंड राइट उतना ज़्यादा जल्दी हो सकता है। अगर हम मेगाहर्ट्ज़ को देखें तो जितने अच्छे मेगाहर्ट्ज़ हम हासिल करना चाहेंगे उतनी अच्छी हमें आउटपुट इसके अंदर मिलेगी और किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं होगी। अब हम बात करेंगे पावर सप्लाई यूनिट की। तो ये भी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, क्योंकि इसी ही के ज़रिए आपने सारे के सारे कंपोनेंट्स को सप्लाई फराहम कर रही है और इसी पे ही आपका सारे का सारा इन्हिसार होना है। तो मैं इसमें आपको रिकमेंड करूंगा कि आप 500 टू 700 वाट की पावर सप्लाई इस्तेमाल करें, ताकि आप जब हाई एंड प्रोसेसेस कर रहे हो तो उसमें आपको पावर का लैग ना मिले और किसी किस्म का परफॉर्मेंस पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ आपको देखने को ना मिले। अब एक और चीज़, जैसे ही मैंने नाम लिया 500 से 700 वाट का, तो इसके अंदर बहुत सारे लोग इस चीज़ पे कंफ्यूज हो जाएंगे कि बिजली का बिल हमारा बहुत ज़्यादा आने वाला है, बहुत ज़्यादा हमें इसमें परेशानी देखने को मिलेगी, 700 वाट से बहुत ज़्यादा हमें आउटपुट इस्तेमाल होगी। तो इन चीज़ों को अगर हम देखें तो इसमें एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि जब तक आप हाई एंड प्रोसेसेस नहीं करेंगे उस वक्त तक आपका प्रोसेसर या आपके जितने भी कंपोनेंट्स हैं वो सारे के सारे कम बिजली इस्तेमाल कर रहे होते हैं। आपकी ज़्यादा वाटेज उस वक्त लगती है जब आप हाई एंड प्रोसेस इस्तेमाल कर रहे होते हैं, उतनी देर के लिए ही ये सारा काम होगा, लिहाजा इस पर परेशान ना होइएगा और किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ ना कीजिएगा। 500 और मैक्सिमम 700 तक आप जा सकते हैं ईजीली और आपको अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। उसके बाद हम बात करेंगे जी कस्टम केसिंग की। तो कस्टम केसिंग भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जारी सी बात है, जो लोग इतना सारा पैसा लगाना चाहते हैं वो कहते हैं कि थोड़ी सी हमें प्रीमियम लुक भी मिलनी चाहिए अच्छी आउटपुट के साथ साथ, तो वो इसके लिए बहुत सारी चीज़ों की मॉडिफिकेशंस देखते हैं, जैसे RGB लाइट्स आजकल आ रही हैं, इसी तरह RGB फैंस आ रहे हैं, वो लोग उस चीज़ को देखते हुए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो मैं आप लोगों
लोगों को रिकमेंड करूँगा कि अच्छी केसिंग के साथ आप ये भी देखें कि उसके अंदर कितनी ज़्यादा वेंटिलेशन की जगह अवेलेबल है। अगर वेंटिलेशन की जगह अवेलेबल है तो आप अच्छे फैंस लगा के अच्छी आउटपुट के साथ उसे परफॉर्म कर सकेंगे। और एक चीज़ का और मैं इजाफा करता चलूँगा, जितने ज़्यादा आप फैंस इसके अंदर इस्तेमाल करेंगे उतनी अच्छी कूलिंग होगी और उतनी अच्छी आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। और आप इसमें जितने फैंस इंस्टॉल करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको एडवांटेज इसमें देखने को मिलेगा। उसके बाद हम बात करेंगे हार्ड डिस्क की और सॉलिड स्टेट ड्राइव की। तो आजकल बहुत सारे लोग जो है वो हार्ड डिस्क को सेकंड ऑप्शन उन्होंने रखा हुआ है, फर्स्ट ऑप्शन के ऊपर वो एसएसडी को यूज़ करते हैं। एसएसडी सॉलिड स्टेट ड्राइव और बहुत ज़्यादा अच्छी इनपुट आउटपुट के साथ डाटा रीड एंड राइट कैपेसिटी देती है। और इसी यही वजह है कि लोग इसके ऊपर मुख्तलिफ विंडोज़ वगैरह इंस्टॉल करते हैं और अपने सॉफ्टवेयर वगैरह रन करवाते हैं और गेम्स रन करवाते हैं और बहुत अच्छी आउटपुट के साथ उनकी गेम्स भी रन हो रही होती हैं और सॉफ्टवेयर्स वगैरह भी चल रहे होते हैं, प्रोसेसेस वगैरह सारे तेज़ हो रहे होते हैं। इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एसएसडी के अंदर अपना ऑपरेटिंग सिस्टम रखें और मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर्स वगैरह रन करवाएं। इससे आपको काफ़ी अच्छा बूट टाइम मिलेगा और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी, ताकि आपका डाटा रीड एंड राइट स्पीड बहुत अच्छी होने वाली है। और सेकेंडरी स्टोरेज के ऊपर आप कोई भी HDD इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर कम से कम 500 GB है और मैक्सिमम आप 1 TB 2 TB 3 TB जितना आपके बजट में आ रही है आप उसे चूज़ कर सकते हैं। और आप सेकेंडरी तौर पे अपना डाटा हार्ड डिस्क के अंदर रख सकते हैं और प्राइमरी तौर पे आप SSD के अंदर प्रोसेसिंग करवा सकते हैं। इससे आपके परफॉर्मेंस में एक बहुत अच्छा बूस्ट मिलेगा। अब मैं एक और चीज़ आपको बता दूं कि 20,000 की रेंज के अंदर जो लोग खरीद रहे होंगे उन्हें मैं रिकमेंड करूंगा कि सबसे पहले वो 160 GB की SSD ले लें या 120 GB की SSD ले लें और उसके अंदर अपनी गेम्स वगैरह को इंस्टॉल करके उसे यूज़ करें। और बाद में अगर उनका बजट बढ़ता है या और वो कोई ऑप्शन के ऊपर जाना चाहते हैं तो उसके अंदर मैं उन्हें रिकमेंड करूंगा कि 500 GB की हार्ड डिस्क इस्तेमाल करें, या उसके बाद अगर मज़ीद उसे अपग्रेड करना चाहते हैं तो 1 TB पे वो जा सकते हैं और काफ़ी सारा डाटा उन्हें स्टोर करना आसान हो जाएगा। तो हमने डिटेल के साथ डिस्कस किया कि कौन कौन से हार्डवेयर कंपोनेंट्स आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस दे सकते हैं। तो इसके अंदर मैं एंड के ऊपर आपको एक बात बताना चाहूँगा कि 50,000 के अंदर जो कस्टम डिज़ाइनिंग है PC की वो पॉसिबल है और 20,000 के अंदर हो सकता है कि आपको कस्टम डिज़ाइनिंग इतनी ज़्यादा ना मिल सके। तो इसके लिए मैं आपको एक टिप देना चाहूँगा जो बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस के लिए आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगी। तो इसमें सबसे पहली जो टिप मैं 20,000 वालों को देना चाहूँगा वो ये है कि आप कोई भी डेल का ब्रांड के अंदर बिल्ट इन PC जो आपको मिल रहे होते हैं, फुल बंडल्ड PC जो कंटेनर्स वगैरह की सूरत में आते हैं पाकिस्तान में, आप उसमें से चूज़ करें। उसके अंदर कोई भी Core i5 अगर आपको मिल रहा है 3rd to 4th जनरेशन वो आप ले लें। वो आपको तकरीबन 10,000 से 11,000 के अंदर मिल जाएगा। अब इसके अंदर आपने सिर्फ और सिर्फ 2 काम करवाने हैं। पहले नंबर के ऊपर आपने पावर सप्लाई उसकी देख लेनी है। अगर तो उसके अंदर 500 वाट की पावर सप्लाई लगी है तो आपको वो चेंज नहीं करवानी पड़ेगी। अगर उसमें 500 वाट से कम की पावर सप्लाई लगी है तो गो फॉर इट और 500 वाट की पावर सप्लाई उसके अंदर अपग्रेड करवा दें। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ आ जाएगी वो आ जाएगी GPU की। तो GPU के अंदर मैंने 20,000 वालों को रिकमेंड किया था 750 Ti GTX NVIDIA का, तो वो उसके अंदर इंस्टॉल करवा लें और वो आपको 6 से 7,000 के अंदर मिल जाएगा। और उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ आ जाएगी वो आ जाएगी रैम अपग्रेडेशन की। अमूमन उनके अंदर 4 से 8 GB रैम लगी होती है, तो आप बेहतर काम यही है कि आप उसको कम से कम 16 GB तक ले जाए। अगर आपके बजट के अंदर वो ईजीली आ जाती है। अगर 16 GB नहीं आती तो कोशिश करके आप एक 8 GB की रैम लगा लें और एक 4 GB की रैम लगा लें, यानी इनका कॉम्बिनेशन 12 GB का बन जाएगा, जो 8 GB की निस्बत आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देने के काबिल होगा। और ये सारी की सारी चीज़ें अगर आप इस्तेमाल करेंगे, इन रिकमेंडेशन पे अमल करेंगे, तो उम्मीद है कि आप काफ़ी अच्छी गेमिंग जो है वो कर सकेंगे और काफ़ी अच्छी आपको आउटपुट्स मिल जाएंगी। उसके बाद अगर हम बात करें तो असेंबली की बात आ जाती है कि क्योंकि आपने सारे के सारे पार्ट्स जो हैं वो लेने हैं, और मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि एक ही स्टोर के ऊपर जाएँ, एक ही शॉप के ऊपर जाएँ, उससे ही सारे पार्ट्स की बात करें और उससे ही सारी की सारी सैम्पलिंग करवा के आप लेके आएँ। और इससे सबसे पहले एक और चीज़ आ जाती है मार्केट रिसर्च की। तो आप मुख्तलिफ मार्केट के अंदर फिर के मुख्तलिफ दुकानों से रेट्स ले सकते हैं कि आपको कौन कितना रेट दे रहा है, क्या आपकी आउटपुट मिल रही है, और अगर आप देखें कि आपको कौन से बेस्ट रेट्स मिल रहे हैं। बेस्ट रेट्स के साथ साथ आपने एक और चीज़ भी देख लेनी है कि आपको कोई रिपेयर शुदा मटीरियल ना दे दे। आपके पास जो मटीरियल आना चाहिए वो अनरिपेयर्ड हो और काफ़ी ज़्यादा अच्छी हालत के अंदर अवेलेबल हो। और नेक्स्ट चीज़ इसके अंदर आ जाती है कि आपने असेंबलिंग भी उसी शॉप से करवानी है, आपने टेस्टिंग भी उधर ही करनी है। अगर वो शॉप वाला आपको कह रहा है नहीं जी मेरी गारंटी है, मैं आपको टेस्टिंग की
वारंटी दे रहा हूँ ये वो, तो आपने सबसे पहले वहाँ पे टेस्टिंग लाजमी करनी, क्योंकि बर वारंटी कोई भी दुकानदार आपको नहीं देता। अगर उसमें कोई शॉर्ट सर्किट हो गया हुआ असेंबलिंग के दौरान या कोई इशू हुआ तो वो सारे का सारा खमियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है। तो मेरी रिकमेंडेशन यही है कि आप शॉप के ऊपर ही सारी चेकिंग करके आएँ। और दूसरे नंबर पर एक और चीज़, सिर्फ और सिर्फ टेस्टिंग मद्देनज़र नहीं रखनी है, आपने हार्डवेयर की भी हालत देख लेनी है कि किस तरह की उसकी हालत मौजूद है, बॉडी की हालत देख लेनी है, केसिंग देख लेनी है सारी, उसके ऊपर किसी किस्म के कोई इतने ज़्यादा स्क्रैच ना हो कि जो बाद में आपको प्रॉब्लम दे सके। तो इसके अंदर एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ, एंड के हमारे 2 टॉपिक्स रह गए हैं। वारंटी की अगर हम बात करें तो वारंटी आपने चेक वारंटी के साथ साथ तकरीबन 1 माह की आपने वारंटी ले लेनी है, ताकि अगर आपको इसमें कोई परफॉर्मेंस इशू वगैरह आ रहा है या कोई मजीद पार्ट वगैरह में अगर आपको मैल फंक्शनिंग नज़र आ रही है तो आप उसे बाद में चेंज कर सकें बगैर मजीद इन्वेस्ट किए। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे विंडोज़ 7 और विंडोज़ 10, इन दोनों ऑप्शन में से बेहतरीन ऑप्शन अगर आपको चाहिए तो विंडोज़ 10 का, और बेहतरीन गेम्स जो है सारी हायर एंड गेम्स विंडोज़ 10 के अंदर इजीली चल सकती हैं और बगैर आपको लैग के, बगैर परफॉर्मेंस इश्यूज़ के आपको बेहतरीन आउटपुट मिल सकती है। चाहे आप 20,000 की रेंज में हैं, चाहे आप 50,000 की रेंज में हैं, मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप विंडोज़ 10 का इस्तेमाल करें। मैंने इस वीडियो में कोशिश की है कि सारे के सारे जितने भी फीचर्स हैं, जितनी भी स्पेसिफिकेशंस हैं, उनके ऊपर एक डिटेल डिस्कशन हो जाए, ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि कौन सी चीज़ें आपको हासिल करना चाहिए और कौन से प्राइस के अंदर कौन सी चीज़ें आपको बेस्ट मिल सकती हैं। और अगर इस चीज़ की हम मज़ीद डिस्कशन करें तो वो ये हो सकती है कि अगर आप ये सारी की सारी चीज़ों के अलावा भी किसी चीज़ की डिस्कशन करना चाहते हैं तो आप कमेंट का पोर्शन इस्तेमाल करें, आप कमेंट्स करें, इंशाल्लाह हम आपको जल्द अज जल्द उसका रिप्लाई देंगे या हम आपको उसकी एक वीडियो बना देंगे, ताकि आपको मज़ीद आइडिया हो सके कि किस तरह की परफॉर्मेंस आपको उन कंपोनेंट्स के साथ मिल सकती है जिनके बारे में आपने रिसर्च किया या आपके फ्रेंड्स वगैरह ने आपको बताए हैं। तो मैंने कोशिश की है कि बेहतरीन प्रोडक्ट्स आपको इतने रेट के अंदर मिले, और इनसे बेहतरीन प्रोडक्ट और कोई नहीं हो सकती। लेकिन फिर भी अगर आपको किसी ने कोई रिकमेंडेशन की है तो उसके ऊपर भी हम मज़ीद वीडियो बना देंगे। वो हम बहुत ज़्यादा इसके ऊपर खुश होंगे कि अगर आप हमारे साथ इस चीज़ को डिस्कस करते हैं। तो कमेंट सेक्शन आपके लिए अवेलेबल है, तो कमेंट्स वगैरह में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको हमारी ये डिटेल्ड वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस काविश को सराहने के लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको टेक आउटलाइन की सारी वीडियोज़ देखने को मिलती रहें और इसी से ही हमारी हौसला अफजाई होती है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। फ़ाद इरशाद को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।